अगर आपका डाइजेशन ठीक नहीं है, डाइजेस्टिव सिस्टम आपका डिसऑर्डर है, प्रॉपर तरीके से डाइजेशन काम नहीं करता है, पेट में खाना पचता नहीं है, गैस बन जाती है और खाना वाना खाने के बाद अधिकतर हिचकी आने लगती है। चाहे आप सुबह खाना खाएंगे तो या शाम में खाएंगे, जब भी आप खाना खाते हैं तो हिचकी आने लगती है और पेट में बहुत ज़्यादा दर्द स्टार्ट हो जाता है, पेट फूल जाता है, लेटरिन प्रॉपर नहीं होती। तो ऐसी कंडीशन पे जिनसेंग मदर टिंचर में 10 से 15 बूंद दवा आधे कप पानी मिक्स करके आप दिन में 2 बार जैसे ही लेंगे, आपका डाइजेशन भी ठीक हो जाएगा और हिचकी की समस्या भी आपकी नॉर्मल हो जाएगी।